दोस्तों नमस्कार। आपका अपने YouTube चैनल निरोगी तन में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज का हमारा विषय है खांसी। जी हाँ, खांसी होने पर हमें काफ़ी बेचैनी परेशानी हो जाती है। खांसी होने पर सीने में दर्द रहता है, सीने में कफ रहता है, जकड़न सी रहती है, उसके चलते बुखार रहते हैं, उसके चलते सिर में दर्द रहता है। तो दोस्तों आज इसको ठीक करने के लिए, खांसी जैसी समस्या को ठीक करने के लिए हम आपको किचन के सामानों द्वारा ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिनकी मदद से आप खांसी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। याद रहे, खांसी आपकी सर्दी जुकाम की हो या कितनी भी जीर्ण क्यों न हो, पुरानी क्यों न हो, उस खांसी को भी ठीक करने का आपको नुस्खा हम बताएंगे। तो दोस्तों 6 से 7 काली मिर्च पीसकर शहद में घोलकर चाटने से खांसी में आराम होता है। यह प्रयोग रात में करें। इसके सेवन के बाद पानी न पिएं। 200 ग्राम प्याज, 2 ग्राम अदरक, 4-5 नग बड़ी पीपल, 10 ग्राम काली मिर्च और 250 ग्राम मिश्री को लेकर इन सब के छोटे छोटे टुकड़े कर लें और एक साथ में मिला दें। इसके बाद इसमें पूरा सराबोर होने लायक घी मिलाकर आग पर खूब गर्म करें। जब अच्छी तरह पक जाए तो दिन में 3 बार 2 से 4 चम्मच तक लें, लेकिन हर बार गर्म करके ही खाएं। किसी भी प्रकार की खांसी, याद रहे किसी भी प्रकार की खांसी हो 2 से 3 दिन में ही आराम हो जाएगा। सेंधा नमक। सेंधा नमक की एक डली आग में, डली मतलब टुकड़ा, एक टुकड़ा आग में खूब तपाएं, फिर चिमटे से पकड़कर आधा प्याला पानी में डुबाकर निकाल लें और पानी पी लें। इससे भी आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। अदरक का रस 10 ग्राम, शहद का 10 ग्राम का दोनों को गर्म करके दिन में 2 बार पिएं। दमा खांसी के लिए बढ़िया दवा है। खटाई, दही, लस्सी का परहेज करें। मुलहठी, कत्था, गोंद, बबूल प्रत्येक 10 ग्राम लेकर कूट पीसकर कपड़े से छान लें। अदरक के रस में 2-3 घंटे घोंटकर चने के बराबर गोलियां बना लें और एक गोली चूसते रहें। खांसी के लिए अत्यंत लाभदायक। 10-15 तुलसी के पत्ते, 8-10 काली मिर्च की चाय बनाकर पीने से खांसी, जुकाम व बुखार ठीक हो जाता है। आंवले के छिलके को सुखाकर चूर्ण बना लें और बराबर मिश्री मिला लें। 6 ग्राम सुबह ताजे पानी से खाएं। पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी। मुलहठी, काली मिर्च 10-10 ग्राम भूनकर पीस लें और 30 ग्राम पुराने गुड़ में मिला लें। मटर जितनी गोलियां बनाकर ताजे पानी के साथ सेवन करें। खांसी जड़ से ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों ये जानकारी, ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें। आपका धन्यवाद।